अगर आपकी बाइक में भी इस तरह से कट-कट की बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, तो आज हम आपको बताएँगे कि किस चीज़ का आवाज़ है और क्यों आ रहा है, और इसमें क्या-क्या खराब होता है, और कितने पैसे लगेंगे आज हम आपको सब डिटेल में बताएँगे। पर उससे पहले हमारे चैनल को लाइक, फॉलो ज़रूर करें। इसमें हमारा रोकर बेरिंग 2 खराब हुआ है। टाइमिंग चैन, और ये देखो, हमारा टाइमिंग चैन टाइट करने वाला पूरी तरह से कट गया है। इसी वजह से हमारे इंजन में बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी। ये सब नए डलवाए। वह भी ओरिजिनल आपको हर सामान की रेट स्क्रीन पर दिखाएंगे और आवाज भी आपको सुनाते हैं। आवाज अब कैसा हुआ? सब फिटिंग करने के बाद